एवरीवन, जैसा कि पिछली वीडियो मैंने आपको साउंड ऑफ वॉवेल ए के बारे में बताया था, ये वाली वीडियो साउंड ऑफ वॉवेल ई के बारे में है। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए और वीडियो पसंद आने पर लाइक भी ज़रूर करिए। चलिए वीडियो को देखते हैं, शुरू करते हैं। HEN hen, MEN man, PEN pen, TEN ten, LEG leg, KEG keg, PEG peg, EEGG egg, JET jet, NET net, PET pet, WET bat, VED wet, RED red, WED wet, LED led, VELL bell, WELL well, FELL well, ZELL gel, NEAR near, DEAR dear, TEAR tear, FEAR fair। इस तरीके से आप साउंड ऑफ वॉवेल ई को लिख सकते हैं। चलिए मेरे साथ इसे दोहराइए और जोर जोर से एक रीड अलाउड करिए। हैन, मैन, पेन, टेन, लेग, कैग, पैग, एग, जेट, नेट, पैट, वेट, बेड, रेड, बेड, लेड, वेल, वेल, फेल, जेल, नियर, डियर, टीयर, फियर। इस तरीके से आप बहुत ही अच्छी तरीके से साउंड ऑफ वॉवेल ई को एक बहुत अच्छे तरीके से पढ़ भी सकते हैं। यदि आप एक माता पिता हैं, पेरेंट्स हैं, तो आप अपने बच्चों को इस तरीके से याद भी करा सकते हैं। उन्हें ज़रूर उनसे कहिए एक ज़ोर से आप इसे रिवाइज़ करिए। जिस तरीके से आप ज़ोर ज़ोर से पढ़ेंगे उतनी ही अच्छी तरीके से आपको ये और अच्छी तरीके से रिवाइज़ होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। पसंद आने पर प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। थैंक यू।